ए वाला फोन, ए वाला फोन, ए वाला फोन, ए वाला फोन। अरे क्या हुआ, कौन सा मंत्र जप रहा है? कुछ नहीं भाई, अब से मैं भी यूट्यूब पे वीडियो बनाऊंगा, इसलिए ए वाला फोन खरीदने की सोच रहा हूँ। लेकिन कौन से ए वाला फोन? Vivo V40। रुक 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 रुक, किसने तेरे को बेवकूफ़ बना दिया? क्यों, क्या हुआ? अबे उसमें AI सर्कल टू सर्च है। असली AI और इंस्टेंट एडिटिंग वाला फोन चाहिए तो गैलेक्सी A35 ले। A35 में AI फीचर तो भर भर के दिए गए हैं, जैसे ऑब्जेक्ट इरेजर, इमेज क्लिपर, फोटो रिमास्टर और AI एडिट सजेशन। इसलिए नकली AI छोड़, असली AI वाला फोन पकड़। AI वाला फोन मतलब गैलेक्सी A35, AI वाला फोन मतलब गैलेक्सी A35।